अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माय नेम इज़ बिलाल एंड यू आर वाचिंग बी रेड लाइट्रॉनिक्स चैनल। दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ कि किस तरह एक सीलिंग लाइट को रिपेयर किया जाता है। दोस्तों, अगर आप सीखना चाहते हैं कि किस तरह इस लाइट को रिपेयर करना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ताकि आपको एक एक चीज़ अच्छी तरह समझ आ जाए। कुछ लोग फिर कहते हैं कि ये वीडियो फेक है। चलो दोस्तों, शुरू करते हैं। इससे पहले अगर ये वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। शुरू करते हैं दोस्तों।